फूल नहीं चिंगारी है, हम भारत की नारी हैं, फूल नहीं चिंगारी है, ईट से ईट बजा देंगे, सरकार हिला देंगे, ईट से ईट बजा देंगे। सरकार हिला देंगे। मैं मोहम्मद शाहिद खान और आप देख रहे हैं हिंदुस्तान टीवी टुडे। आज हम मौजूद हैं आलमबाग के इको गार्डन में। यहाँ पर आशा भव्य और आशा संगनी कुछ हम कार्यकर्ता आई, उनसे बातचीत करते हैं। मैम, आज आप लोग का इको गार्डन में जो प्रदर्शन कर रही हैं उसका क्या मुख्य वजह क्या है? हमारा मुख्य वजह ये है कि हम लोग सरकार से बहुत दिनों से, बहुत वर्षों से मांगते चले आ रहे हैं कि हमारा जो इंसेंटिव है, हम लोग का जो कार्य कराया जाता है वो एक प्रोत्साहन पे रखा गया है और एक इंसेंटिव पे ही रखा गया है। वो जबकि वो हम लोग को समय समय से मिलता नहीं। कार्य पे कार्य ये लोग लादे चले जाते हैं। जमीनी स्तर पे सब लोग देख रहे हैं, कोरोना काल से लेके आज तक जितनी कार्य होती है सब आशा संगनी बहनें ही कर रही हैं। कोरोना काल में आशा भवन ने बहुत अच्छा कार्य किया था गाँव में, और देखा है आप सभी ने, भाई साहब की WHO ने सराहना भी की है हमारी आशाओं का। लेकिन जब मानदेय देने की बारी आती है तो ये लोग के पास बजट ही नहीं रहता। यहाँ हम लोग दौड़ भाग के आते हैं तो कहते हैं मैडम बजट चला गया है, आप जिले से वहाँ करवा लीजिए। जिले पे जाते हैं तो कहते हैं बहन जी आपका बजट ही नहीं आया। ये मैम, आप लोग ने अपनी जो मांग है अभी तक मुख्यमंत्री के सामने पेश की कि नहीं? नहीं, हम लोग कई बार पेश किए हैं, लिखित द्वारा भी सर और मौखिक द्वारा भी, लेकिन जैसे लगता है उनके कान में जू ही नहीं रेंगता। सब लोग इधर से उधर भटकाते रहते हैं। अभी तक आप लोग की जो मांगे हैं और जो प्रार्थना पत्र आप लोग ने दिया है वो अधिकारी के पास गई है कि मुख्यमंत्री के पास भी गई? अधिकारी के पास भी गई है, मुख्यमंत्री के पास भी गई है। अच्छा, हाँ, तो अभी कोई सुनवाई नहीं? कोई सुनवाई नहीं होती। यही हम लोग जब चुनाव के पहले भी इतना परेशान थे कि हम लोग को कुछ कर दिया जाए। बहुत कहते 750 रुपया पेपर में केवल इन्होंने बढ़ाया है, आज तक कोई आशा के खाते में नहीं गया है। और जो हमारी पहले का ही कार्य था 2020 से ही हम लोग का, जैसे PMY का है 2020 से ही हम लोग का पैसा नहीं जाता है। ये मलेरिया का काम करवाते हैं, फाइलेरिया का इस समय संचारी रोग वाला चल रहा है, जो ये दस्तक अभियान चल रहा है, परिवार नियोजन वाला, ये सब कार्यक्रम सब करवाते हैं लेकिन पैसा नहीं आता है। आप लोग उत्तर प्रदेश, ये बताइए उत्तर प्रदेश के किन किन जिलों से आप लोग सब लोग हैं? क्या नाम है आप? मैं पुष्पा तिवारी हूँ, प्रदेश अध्यक्ष हूँ। और हमारे उत्तर प्रदेश सभी जिले से आए हुए हैं, जिसमें से प्रयागराज भी बहुत कष्टित हैं। वहाँ की कौशाम्बी जिले की आशा भगवतपुर ब्लॉक में ट्रांसफर हुई, उनको तो लगभग जुलाई से लेकर आज तक एक भी मानदेय नहीं मिला गया है। और अन्य पूरे प्रदेश की आशाओं की ये स्थिति बनी है कि 6 माह से उनको एक भी इंसेंटिव नहीं दिया गया है। 1 माह केवल अप्रैल का आया हुआ था, वो भी कुछ जिले पे मिला है और कुछ जिले पे नहीं। बाद बाकी जो भी हमारी प्रोत्साहन राशि थी आज तक हमें 6 माह से बिना सौ की बढ़ोतरी हुई थी, जो कि 750 पहले मिलते थे, 750 फिर बढ़ाया गया जनवरी से लेकर और मार्च तक। 3 माह के हमारे पैसे भी आ चुके हैं, अप्रैल में ही आया हुआ था, लेकिन आज तक हमारी आशाओं को नहीं मिली। इसलिए हमारी मांग है कि हमारी आशाओं को, हमारी संगनियों को राज कर्मचारी का दर्जा दिया जाए, इंसेंटिव हटाकर बिल्कुल उनको एक निश्चित मानदेय किया जाए और जो भी हमारी प्रोत्साहन राशि मिल रही है वो समय के अनुसार समय सीमा वृद्धि मिलनी चाहिए। मैम, ये बताइए आप लोग कहीं और प्रदर्शन कर रही थी, यहाँ भेजा गया या आप लोग यहीं डायरेक्ट आए? नहीं, हम लोग यही डायरेक्ट आए हुए हैं। तो यहाँ कोई अभी तक कोई आप लोग के अधिकारी मिलने वगैरह आया या किसी को ज्ञापन वगैरह दिया? अभी तक तो कोई नहीं आए थे। अभी बहुत कॉल करते क्योंकि हमारी बहनें धूप और प्यास से बहुत परेशान हो रही थी, हमारे पास बजट भी नहीं है कि हम बहनों को फैसिलिटी दे सकते हैं। तब कॉल करते हमारे अधिकारी आए हैं, ACP आलमबाग। हाँ, ACP आलम सर आए हैं, वो हमारा ज्ञापन आलमबाग से। अच्छा, आलमबाग से आए हुए हैं और अभी वो लेकर जा रहे हैं। अपना ज्ञापन दिया आपने? हाँ, उनको मैं अपना ज्ञापन दी हूँ। तो ये बताइए आप लोग की क्या मांगे रहेंगे अगर सुनवाई नहीं होती है तो प्रदर्शन वगैरह आगे कैसे क्या करना? अगर 6 माह के अंदर सुनवाई नहीं होती है तो हम बहुत विशाल आंदोलन करने की सुनिश्चित किए हुए हैं। हाँ, 6 माह के अंदर ही विशाल आंदोलन। ये मैम बताइए आप लोग के कितने वक्त हो गया इस मांग को लेकर? हम लोग का मांग तो जो है 16 साल से कार्य ही कर रहे हैं और 13-14 साल से लगातार मांग रहे हैं। 13-14 साल से आप लोग की कोई मांगे नहीं? 14 साल से हम लोग मांग कर रहे हैं। क्या नाम है मैम? मेरा नाम रेखा मौर्य है, मैं प्रयागराज जिले से हूँ। सर, हम लोगों की नियुक्ति 2007 में हुई थी।
तब हम लोगों को इन लोगों ने रखा था सिर्फ 2 कार्य के लिए, मातृ मृत्यु दर और शिशु मृत्यु दर कम करने के लिए इन लोगों ने रख दिया। सरकार के द्वारा आशाएं रखी गई थी, जिसमें कि आज आशा को इतने कार्य दे दिए गए हैं। आशा बहुओं को तो बेसिक शिक्षा का भी बहुत से कार्य दिए गए हैं ना, पूरे कार्य आशा को दिए गए हैं, लेकिन पैसे के नाम पे सरकार पोलियो कराती है, दिन भर की मजदूरी 75 रुपए देती है। सरकार को शर्म नहीं आती कि 75 रुपए में जो आज एक बेसिक मजदूर का डेली मजदूरी करता है उसको भी 350 रुपए मिलते हैं, लेकिन हम लोगों को 75 रुपए में हर घर। सरकार तो बड़ी संवेदनशील है महिलाओं के प्रति, प्रधानमंत्री के भी और मुख्यमंत्री। मैं नहीं मानती, सरकार महिलाओं का जो सम्मान करने का ढोंग कर रही है ये सरकार बंद कर दे, ये दिखावा बंद कर दे, क्योंकि हम भी वही महिला हैं जो अपने बच्चे को भूखा छोड़कर एक प्रसूता महिला के साथ 24 घंटे जब तक उसका प्रसव नहीं हो जाता एक स्टूल पे बैठ के, ना वहाँ कोई आशा के लिए कोई सुविधा, लोग एक स्टूल पे बैठ के सारी रात गुजार करके जिस तरह से आते हैं, क्या हमारी सरकार अंधी बहरी इतनी हो गई कि उसको समझ में नहीं आ रहा कि एक महिला है, हम लोग रात को जाते हैं, हमारे साथ किस समय क्या हो जाए, कैसे हम दुर्घटना का शिकार हो जाए, हमारे बच्चे क्या करेंगे। सरकार इतनी अंधी बहरी नहीं हो जाना चाहिए, उसको महिलाओं के सम्मान का ढोंग कर रही है। हम तो नहीं मानते कि महिलाओं का सम्मान, हमारी बहनों का सम्मान करे जो रात दिन 24 घंटे उनको नौकर बना के रखा है। अंग्रेजों की सरकार में यह था कि हमारे देश के लोग गुलाम थे, लेकिन मैं कह रही हूँ योगी मोदी की सरकार में हमारी आशा बहनें गुलाम हो गई हैं, और ये गुलामी जब तक हमारी नहीं खत्म होगी हम विशाल धरना करेंगे और अपनी आशाओं को लेकर के रोड जाम करेंगे, चक्का जाम करेंगे, लेकिन हम ये आंदोलन तब तक नहीं खत्म करेंगे जब तक हमारी मांगें पूरी नहीं हो जाती हैं। कुछ कहना चाहेंगे? हाँ, मैं ये कहना चाहती हूँ कि हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी महिलाओं सुरक्षा, हमारी माननीय मुख्यमंत्री जी महिलाओं की सुरक्षा के लिए बताए हैं कि कोई भी महिलाएं 8 बजे से लेकर ड्यूटी नहीं करेंगी, लेकिन हम आशाएं बहने तो आधी रात 1 बजे भी हमारे यहाँ कोई घंटी बजाता है कि आपको हमारी बहू को प्रसव पीड़ा हो रही है, आपको चलना है, तो हम उनके साथ चलने को तत्पर रहते हैं। हमारे साथ ना कोई सुरक्षा है ना व्यवस्था है, तो हम तो यही चाहते हैं कि कोई भी सुरक्षा अभी ना दे पा रहे हैं, तो हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी हम लोग को सम्मान करते हुए हमें एक निश्चित मान देते हैं। देखने थोड़ी बड़ी, काफी बड़ी संख्या में महिलाएं आज आई हुई हैं, तो ये सब उत्तर प्रदेश के हर जिले से आई हैं। हाँ सर, बहुत सारी महिलाएं इधर उधर छिटक गए हैं क्योंकि थक चुकी हैं। और आप लोग कितने बजे आए हैं? तो हम लोग सर 7 बजे से यहाँ आए हुए हैं, जिससे हमारी बहनें थक चुकी हैं। और 7 बजे से आप लोग आए हो, कोई सरकारी अधिकारी संज्ञान लेने नहीं आया मामले की? नहीं आया है, बिल्कुल कोई भी नहीं आया है। तो जैसे कि आपने सुना, इन आशा बहुओं की जो मांगे थी और इनका साफ साफ कहना था कि जो माननीय मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री का जो कहना है कि महिला सम्मान है, उसको लेके काफ़ी नाराज़गी दिखी है, और इनका साफ साफ कहना है कि इनकी जो मांगे हैं उनको पूरा किया जाए, वरना एक बड़े प्रदर्शन का रूप लगी। कैमरामैन अमित के साथ मैं मोहम्मद शाहिद खान, आप देखते हैं हिंदुस्तान टीवी। आशा एकता जिंदाबाद, आशा एकता जिंदाबाद, हम भारत की भूल नहीं, हम भारत की नारी हैं, हम भारत की नारी हैं, नहीं चिंगारी है, ईट से ईट बजा देंगे, हिला देंगे, ईट से ईट बजा देंगे। हिला देंगे।